हेलो फ्रेंड्स, मेरा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि बच्चों को, छोटे बच्चों में नवजात शिशु की बात करिए, जो छोटे बच्चे जो ज़्यादा खा पी नहीं सकते, यानी कि बाहर के सामान ज़्यादा उससे आप नहीं खिला रहे, नहीं देते रहे, तो मैं उन बच्चों के बारे में बात करी कि यदि उन्हें ठंड के मौसम यानी कि सर्दियों के मौसम में यदि उन बच्चों को ठंड लग जाता है या सर्दी हो जाता है, जुकाम हो जाता है, नाक बंद हो जाता है, तो हमें क्या करना चाहिए। कुछ ऐसा घरेलू उपाय, क्योंकि हम बच्चा को बार बार बाहर के दवा नहीं दे सकते हैं या हम कुछ ऐसा उसे ट्रीटमेंट नहीं कर सकते हैं जिससे बच्चों के लिए हानिकारक हो। तो कुछ ऐसा होम रेमेडी अपनाया जाए जिससे बच्चों को, यानी कि सर्दी खांसी जुकाम सर्दी के मौसम में ये सब जो भी समस्या है सबसे छुटकारा मिल जाए। तो इस टॉपिक पे आज बात करेंगे। तो इससे पहले मेरा एक रिक्वेस्ट है, यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आपको नीचे रेड कलर का बटन मिलेगा, उसे प्रेस करके सब्सक्राइब कर दे। उसके बाद बेल आइकन को प्रेस कर दे, इससे मेरा जो भी नई वीडियो होगा वो आपको सबसे पहले मिलेगी। तो वीडियो को लाइक भी कर दे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर दी। तो बच्चों के, छोटे बच्चों, नवजात शिशु और बाहर का सामान यानी कि बाहर का दवा ज़्यादा हम उसे नहीं दे सकते हैं। तो कुछ ऐसा घरेलू उपाय आजमाया जाए जिससे बच्चों को सर्दी खांसी जुकाम और जितने भी माने ठंड से जुड़ी समस्या वो ठीक हो जाए। तो जब भी बच्चों को ठंड लग जाता है तो सर्दी खांसी, ठंड लगने के कारण सर्दी खांसी जुकाम होना आम बात है। सर्दियों के मौसम में बच्चों को होना ये सब आम बात है, क्योंकि ठंड के कारण हो जाता है। तो ज़्यादा घबराने की बात नहीं। तो हम बाहर के ज़्यादा दवा भी नहीं दे सकते, क्योंकि ऐसा बार बार होते रहता है। तो हमें कुछ सावधानियां बरतनी है, कुछ ऐसा होम रेमेडी, मतलब कुछ ऐसा उसके साथ करना है ताकि बच्चों को, यानी कि सर्दी खांसी जुकाम और ठंड से छुटकारा मिल सके। तो सबसे पहले बच्चों को ठंड लग गया है तो ठंड लगने के बाद, यानी कि जब बच्चों को ठंड लग जाता है तो सर्दी खांसी जुकाम होना आम बात हो जाता है। तो आपको करना क्या है कि आपको लेना है सरसों तेल। आप सरसों तेल, ऐसे तो सर्दियों में ज़्यादा करके सरसों तेल का ही मालिश करना चाहिए, तो आपको लेना है सरसों तेल। फ्रेंड, सरसों तेल को पहले आपको गर्म कर लेना है। उसके बाद आप सरसों तेल गर्म करने के बाद आप फ्लेम से हटा दें। उसके बाद उसमें आपको डालना है क्या, चुटकी भर हींग आपको डालना है, चुटकी भर हींग। उसमें आपको ज़्यादा हींग नहीं डालना, चुटकी भर काफ़ी है। तो आप उसमें चुटकी भर हींग डालें और उसमें आपको डालना है लहसुन की 2 से 3 कलियाँ, और आपको उसमें डालना है, यदि आपके पास अजवाइन है तो ठीक है, यदि आप अजवाइन नहीं है तो आप अजवाइन आप क्या करें, जैसे कि हल्का तेल में पका लें अजवाइन को, और उस जैसे कि अलग आप सरसों ऑयल में, तेल में अजवाइन को थोड़ी सी पका ले और उस अजवाइन को छन्नी से छान कर हटा दे, और तेल को, और आपको हींग वाला तेल और जैसे कि अजवाइन वाला तेल दोनों को अच्छी तरह से मिक्स करना है। और बच्चों का तलवा, चेस्ट और हाथ के पंजे, तीनों जगह पे बहुत ही अच्छी तरह से बारीकी से आपको मालिश करना है। कम से कम 10 से मिनट तक आप कर सकते हैं, या ज़्यादा आप वक्त देते हैं तो ज़्यादा देर तक भी कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि बच्चों को जो ठंड लगा है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा, और ठंड के कारण सर्दी खांसी जुकाम जो हुआ है, नाक बंद हो रहा, वो भी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो बहुत ही आसान टिप्स है और इसे आप फॉलो करके आसानी से बच्चों को सर्दी खांसी जुकाम से छुटकारा दिला सकते हैं और आसानी से कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक जरूर कीजिएगा। यदि चैनल पर फर्स्ट बार है तो प्लीज़ नीचे रेड कलर का आपको बटन मिलेगा, उसे प्रेस करके सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। इससे क्या होगा कि मैं जो भी नई वीडियो डालूंगी वो आपको सबसे पहले मिलेगी। तो मिलती हूँ अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच, बाय बाय, टेक केयर, थैंक्स फॉर वॉचिंग, थैंक्स।